मैं जानवरों के आवाज़ों को सुनाता हूँ। तुम्हें क्या करना हुआ, आवाज़ों को पहचान कर क्या करना है, तुम्हें बोलना है कौन से जानवर आवाज़ उसकी है करके। हाँ, अभी मैं नई बात सुनाई, मैं म्यूज़िक डालती हूँ, तुम्हें वो सुनकर क्या करना है, तुम्हें आवाज़ को पहचानना। पहचानती स्टार्ट करेंगे। ओके, बोलो कौन से किसकी है? शेर। कौन ये आवाज़ कर रहा सो? शेर? नहीं, कौन? वेरी गुड, अच्छा पहचाने। आप कौन पहचानती बोलना ये आवाज़? सुनो पहले, कौन? अब बोलो, अब ये किसकी आवाज़ है? ये पूरा साउंड सुनो, बाद में है ना, बोलो। कौन इन्हें? इतनी देर तुम्हें क्या सुनी? अब तुम्हें क्या सुनी? तुम्हें जंगली जानवरों के आवाज़ें सुनिए और उसको पहचाने। अब मैं उनके कार्ड्स बताता हूँ, जानवरों के कार्ड्स, और उनके प्लास्टिक में जानवरों के मॉडल दिखाती हूँ, तो मैं उनको पहचान कर बोलना जंगली जानवर कौन से हैं और पालतू जानवर कौन से हैं। जंगली जानवर किसे बोलते हैं? तो जंगल में रहने वाले जानवरों को क्या कहते हैं? जंगली जानवर कहते हैं। और पालतू जानवर किसे बोलते हैं? घरों में पालने वाले जानवरों को पालतू जानवर कहते हैं। तो उन जानवरों को तुम नाप दिखाती हूँ, वो देखकर तुम्हें है ना पहचानो। ओके, ठीक है, दिखाती हूँ। देखो यहाँ पे, हाँ, ये क्या है? देखो ये क्या है? ये इसे क्या कहते हैं? इसे ऊंट। ऊंट है कि नहीं? बोलो, ये इसके कितने पैर हैं? इसके 4 पैर हैं। और उसके पीठ के ऊपर क्या नजर आ रहा तुम ना? देखो, इसको क्या कहते हैं? बोलो जरा, इसको क्या कहते हैं? ज़राफ़ा। इसके भी 4 पैर है नहीं? गर्दन क्या है इसकी? बहुत ऊंची है इसकी गर्दन, तो इसको ज़राफ़ा कहते हैं। ये कहाँ रहता है? ये जंगल में रहता है, तो इसको जंगली जानवर कहते हैं। हाँ, तो ये क्या है? ये हाँ, कौन इन्हें?